मॉर्निंग। सभी को मेरा प्रणाम। आज मैं योग में आपको दो योगासन के बारे में बता रहा हूँ। एक है उज्जयी प्राणायाम, दूसरा है सिंहासन। उज्जयी प्राणायाम और सिंहासन किस तरह से करना है और इनसे हमको क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या फायदा मिलेगा और किन लोगों को नहीं करना चाहिए। उज्जयी प्राणायाम या सिंहासन, ये दोनों हमारे संपूर्ण बॉडी के लिए तो है ही, लेकिन थायराइड, गले के लिए जो हमारा स्वर यंत्र है, यहाँ पर आवाज, इसके लिए बहुत अच्छा है। हमारे गले के लिए, और जो हमारे गले से जैसे स्राव निकलता है, थायराइड हार्मोन्स, वो प्रॉपर नहीं निकल पाता है तो हमें फैट हो जाता है या फिर अन्य बीमारियां हो जाती हैं। तो हार्मोन्स का निकलना जरूरी है। उस चीज के लिए हमको ये दो योगासन, वैसे तो हमें सारे प्राणायाम करने चाहिए, उनसे फायदा है, लेकिन मुख्यतः ये दो प्राणायाम, एक प्राणायाम और एक सिंहासन, ये जरूरी करें तो इससे हमें पूरा फायदा मिलेगा। जैसे उज्जयी प्राणायाम है, उज्जयी प्राणायाम को बहुत से लोग नहीं कर पाते हैं। जैसे हम कहीं पर उनको बताते भी हैं, सिखाते हैं, तो लोग नहीं कर पाते हैं। तो किस तरह से करना है, तो जब हम बोलते हैं कि आप इस तरह से खींचें, वो नहीं कर पाते हैं, तो उनको किस तरह से करना है। जैसे हमने बोला उज्जयी प्राणायाम करें तो करेंगे, ये नहीं करना है। ये आपको, जब आप इसकी शुरुआत करेंगे तो आपको जो ये कंठ है, ये गला है, ये अंदर की तरफ खींचेगा और आपकी सांसें जो है वो बाहर नहीं आएंगी, अंदर जाएंगी। अंदर सांसें भी जाएंगी, प्लस आपकी यहां से आवाज भी अंदर जाएगी। तो आप इनकी उसको पी रहे हैं, पेट की तरफ पिएंगे, उसके बाद फिर उसको बाहर निकालेंगे, फिर दोबारा करेंगे। तो इस तरह से हमको 1 बार, 2 बार, 5 बार और 10 बार इस तरह से हमको उज्जयी प्राणायाम करना है। इससे हमारा गला, थायराइड और जैसे खर्राटे आते हैं नींद में, लोग बाग जैसे ही सोने लगते हैं उसके बाद खर्राटे लेना शुरू कर देते हैं, वो चीज भी नहीं होगी, वो भी खत्म हो जाएगी। तो हम किस तरह से करना है, पहले आप उसको प्रॉपरली देखें कि जैसे मैं बता रहा हूं आपको भी उसी तरह से शुरू करना है, और धीरे धीरे करेंगे तो आप सीख जाएंगे। सीखने में कोई लोग तो फर्स्ट में ही सीख जाते हैं, लेकिन किसी को सीखने में बहुत दिक्कत होती है। तो आप वज्रासन में बैठेंगे या पद्मासन में बैठें, सुखासन में बैठें, जो आपको अच्छा सा आसन लगे उसमें आप बैठें। उसके बाद आप उस क्रिया को करेंगे। जैसे आइए उज्जयी प्राणायाम करते हैं। अब मैं वज्रासन में बैठा हूं, आप कहीं पर भी बैठ सकते हैं। इसमें बेड में बैठ सकते हैं या योगा सीट में बैठ सकते हैं, मैट में बैठ सकते हैं, दरी कंबल कुछ भी ले सकते हैं। तो कहीं पर भी कर सकते हैं बड़े आराम के साथ। जैसे अभी मैं यहाँ पर बैठा हूँ, बेड पे बैठा हूँ, तो यहाँ पर मैं उज्जयी प्राणायाम कर रहा हूँ। तो इसी तरह से आपको भी सीखना और करना है। आइए देखिए, इस तरह से आप बैठ सकते हैं, इस तरह से मुद्रा बना सकते हैं। ये आपको हाथ को इस तरह से रखना है। सांसों का विशेषतर ध्यान रखना है कि कैसे लेना है। जैसे हमने पहले सांस ली, छोड़ दिया। अब क्या करना है, सांस लेना भी है, आवाज भी लेनी है, और कंठ हमारा अंदर को खींचेगा। हम थोड़ा सा ऊपर को उठाएंगे, जब हम बाहर निकालेंगे थोड़ा सा आगे को झुक जाते हैं, नीचे को चले जाते हैं। ऐसे इस तरह से इसमें क्रिया होती है। देखिए ये है। तो आइए करते हैं उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम में हम नॉर्मल तरीके से जैसे हैं इसी तरह रह सकते हैं। सांस हमारी बाहर है, या हम अंदर खींच के बाहर कर सकते हैं। उसके बाद शुरू कर सकते हैं।
इस तरह से शुरू में 5, फिर 7, 10 राउंड इस तरह से हम करेंगे। अगर शुरुआत में हमें थोड़ा सा करने में सीखने में दिक्कत होती है, गले में यहाँ पर थोड़ी सी खरखरी सी लगती है मिर्च जैसी, तो हम इस तरह से उसको मालिश कर सकते हैं, थूक को अंदर की तरफ निकल लेते हैं। और इसी तरह दूसरा जो हमारे स्वर यंत्र के लिए, जीभ के लिए, पूरे माउथ के लिए अच्छा सा है और गले के लिए, तो हम उसमें सिंहासन का अभ्यास भी करते हैं। सिंहासन कैसे करना है आइए देखते हैं। सिंह की भांति बैठ जाते हैं, जैसे अभी मैं पद्मा इसमें था, अब वज्रासन में बैठे तो सिंह इस तरह से ही होता है। सिंहासन को भी हम शुरुआत में 2 राउंड 3 राउंड करेंगे, फिर 5, 10 राउंड कर सकते हैं। उसके बाद भी हम अपने गले या इसको इस तरह से मालिश कर सकते हैं, अपने इस तरह से थूक को अंदर की तरफ निकल सकते हैं। तो सिंहासन में सिंह ऐसे ही बैठा रहता है कहीं पर भी। तो ऐसी ही मुद्रा बनानी है आपको, ऐसी मुद्रा में बैठना है। तो फिर दोनों हाथ आगे रख लिए ऐसे, और चेहरा थोड़ा सा विकराल बनाते हैं, आंखें बड़ी बनाते हैं, जीभ लंबी बाहर निकालते हैं और जोर की गर्जना या दहाड़ निकालते हैं, जैसे सिंह शेर दहाड़ता है। तो फिर उसके बाद इस तरह से कर सकते हैं। इसको भी हमें 5 राउंड, पहले 3 राउंड फिर 5 राउंड करेंगे, जो हमारे पूरे माउथ के लिए और हमारे टंग और हमारे थायराइड और हमारे गले स्वर यंत्र के लिए बहुत ही अच्छा है। तो इस तरह से आप करेंगे और सीखेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।